हेलो एवरीवन, सबको मेरा प्यार भरा नमस्ते। तो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा उम्मीद करती हूँ कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बढ़िया होंगे और मैं भी ठीक ही हूँ। तो आज मेरी न्यू ब्लॉग की शुरुआत हो रही है सुबह की लगभग 10 बजे से। तो स्वागत है आप सभी का मेरी न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों, आज मेरी हो रखी है तबीयत खराब। कल परसों से भयंकर बुखार आ रहे हैं और जुकाम भी हो रखा है, खांसी भी हो रही है। तो आज जाके थोड़ी सी ठीक हुई हूँ। और कल आ रखे थे हमारे घर पे मेहमान, तो मेहमान भी आ रखे थे और तबीयत भी ख़राब थी, तो क्या करती फिर ज़बरदस्ती उठना पड़ा दवाई लेके। और शुक्र हुआ कि मेरी नसीब अच्छी थी। तो बगल में सासू जी की भी तबीयत ख़राब हो रखी थी, तो उनको ग्लूकोज चढ़ाना था, तो डॉक्टर आ रखे थे घर पे। तो ससुर जी ने कहा कि आंसू को कि यहाँ पे डॉक्टर आ रखे हैं, मम्मी को बोलो कि डॉक्टर को दिखा लो। तो मैं वहीं पे चली गई थी दिखाने के लिए। तो डॉक्टर ने मुझे दवाई दी और दवाई से ना फ़र्क हो गया था। तो एक डोज मैंने कल खाई और शाम कल रात को, कल दिन में खाई थी। तो उससे काफ़ी आराम मिल गया था। रात को मतलब खाना बनाने के लायक हो गई थी। तो अभी थोड़ी सी ठीक है। और कल मेरे देवर जी आ रखे थे और भैया लोग आ रखे थे, भाई जी, बड़े भाई जी, छोटे भाई जी, यानी कि खुशी की बुआ की जवाई, यानी कि मेरी जेठ सासू जी की जवाई आ रखे थे दोनों, बगल में ससुर जी की खबर करने के लिए, क्योंकि वो घर आ रखे हैं देहरादून से। उनकी तबीयत ख़राब थी, मैंने बताया भी तो पहले आपको ब्लॉग में। तो खबर करने के लिए आ रखे थे। और कल देवर जी ने आना था बच्चों को लेने के लिए, तो उन्होंने बोला कि मैं भी आ रहा हूँ तो तुम भी आ जाना, साथ में जाएंगे, मिलना भी हो जाएगा। तो खुशी भी हुई सबको देखकर और दुख भी हुआ कि ऐसी मुझे कुछ कर नहीं पाई, क्योंकि तबीयत ख़राब हो रखी थी ना, इसलिए ज़्यादा कुछ कर नहीं पाई। और बच्चे चले गए आज नीचे अपने पापा के साथ। तो मुझे बहुत बुरा लग रहा है उनके बगैर। और उनको तो खुशी हो रही थी क्योंकि वो तो जा रहे थे अपनी मम्मी के पास, लेकिन मुझे बुरा लग रहा था उनके पास। कल तक ना यहाँ पे चहल पहल मची रहती थी और आज सुना सुना लग रहा है। तो आंसू खुशी ऊपर रोड पे जा रखे हैं, उसके पापा ने बुलाए, पता नहीं क्यों बुलाए, मुझे नहीं पता। तो ऊपर रोड पे जा रखे हैं और यहाँ पे उतल पुतल मच रखी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है ना। सब लोग बाहर सो रखे थे, तो यहाँ पे सारे बिस्तर बाहर का रात को बाहर ले जा रखे, तो ऐसे ही पड़े हुए हैं। तो पहले इसको समेट लेती हूँ फटाफट से। ये देखो कैसे बिखरे पड़े हुए हैं सारे। तो फटाफट से पहले इसको समेट लेती हूँ, फिर देखती हूँ। घास भी जाना था, लेकिन हिम्मत नहीं हो रही है घास जाने के लिए, क्योंकि भैंस के लिए ना परसों से हरा घास नहीं हुआ और आजकल उसका बच्चा हो रखा है, तो उसको हरे घास की ज़्यादा ज़रूरत थी ना। लेकिन मैं ला ही नहीं पा रही हूँ, क्या करूँ। अब देखती हूँ आज जा पाती हूँ कि नहीं जा पाती हूँ। तो मिलती हूँ आपको थोड़ी देर में। और यहाँ सासू जी आ रखी है नीचे से, घस के राई इकट्ठा कर रहे हैं खेत में ले जाने के लिए, जलाने के लिए। तो अभी नीचे से सासू जी आ रखी थी, तो उन्होंने कहा कि तेरा बस का नहीं है घास निकालना, तो नीचे आ जा हमारे घर, मैं निकाल के दूँगी। तो अभी मैं जा रही हूँ वहीं, क्योंकि आंसू खुशी घर पे नहीं है, उसके पापा भी नहीं है। तो मैं जा रही हूँ नीचे। सासू जी निकालेगी घास, तब लेके आऊँगी, क्योंकि मेरे पैर ना थर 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 काँप रहे हैं, अभी भी ना जान नहीं है पैरों में। और आज मौसम हो रखा है अच्छा सा, तो वो भी दिखाती हूँ आपको। तो आज धूप नहीं है, बादल हो रखे हैं, मौसम बहुत अच्छा हो रखा है, लेकिन गर्म बहुत ज़्यादा हो रहा है। और उधर फिर किसी ने आग लगा दी।
यहाँ पे चिड़िया भी आ रखी हैं आंगन में। तो अभी मैं आ गई हूँ यहाँ जेठी सासू जी के घर पे, और वो निकाल रहे मेरे लिए घास। तो आंसू गया था धारे में पानी के लिए, वो लाया ठंडा पानी। और अभी ना मैंने बकरियों की ओबरे से गोबर निकालो तो वहाँ बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा था, पूरा पसीना पसीना हो गया है, देख सकते हैं आप लोग। और प्यास भी लग गई थी बहुत ज़्यादा, तो पी रही हूँ यहाँ पे पानी। और शाम की बज गई 5:30 और अब थोड़ी सी हवा चल रही है। आशु यहाँ पे बैठ रखा है और डॉगी भी वहाँ पे खड़ा हो रखा है। अब जाके थोड़ी थोड़ी सी हवा चल रही है। बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है, मरते हैं इस साल। अभी तो इसको रोटी खिलाई तू नहीं? कितनी रोटी खिलाएगा उसको? अभी तो खाई है उसने रोटी। डॉगी के हो रखे मजे, पर रोटी पे रोटी खिलाई जा रहा है, सॉरी खाई जा रहा है। बाकी यहाँ पे मेरी भैंस घास खा रही है। और आंसू को भी बहुत ज़्यादा गर्म लग रहा है। और आंसू कैसा लग रहा है तेरे को कि केसो और मन्नू चले गए आज? बेकार लग रहा है। बेकार लग रहा है। बेकार लग रहा है। वैसे मैं खेलने के लिए हो जाता ना, अब तक इन्होंने ना खेलने चले जाना था, है ना? हाँ। है? हाँ। खेलने जाना था ना, खेलने की तैयारी हो जानी थी ना। हाँ। बेकार तो लगेगा ही, कोई भी 2-4 दिन तो लगेगा ही बेकार, फिर स्कूल चले जाएंगे तब नहीं लगेगा। और तो मुझे तो टेंशन हो रही है इन बच्चों की कि कैसे जाएंगे स्कूल कल से, कि स्कूल तो आज से खुल गई थी लेकिन कल से जाएंगे ये लोग। करते तुमने अपनी पूरी तैयारी स्कूल जाने की? हाँ, कर रखी है। कर रखी है? गुड। तो अभी मैं खांसी हो रही है, बुखार तो रुक गया है लेकिन खांसी अभी चल रही है। और इसको भी जुकाम हो गया है और खुशी को भी जुकाम हो गया है। ये वायरस वाला बुखार हो रखा है ना, तो ये सर रहे हैं एक दूसरे पे। तो ये मेरे साथ ही सोते हैं, तो इनके भी पहले इसको हुई थी जुकाम, है ना आंसू? पहले इसको लगा था जुकाम, इससे मेरे पे हुआ और मेरे पे खुशी पे, और उसके पापा भी कर रहे ख्या ख्या, तो शायद उसके पापा को भी लग गया शायद। और बुरे हाल हो रहे हैं इस बुखार से। हीरोपन भी दिखा रहा है। और खुशी अभी अंदर सो रखी है। और यहाँ आंगन में आ रखी बहुत सारी चिड़िया, आंसू खिला रहा उनको चावल। शाम की 6:30 बज गई है और अब जाके मैं नहाई हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा था ना, तो मेरे से रहा नहीं गया। तो डॉक्टर ने मना कर रखा था नहाने के लिए। और कल सुबह डॉक्टर आया था, लेकिन दिन भर, कल तो दिन भर ऐसी रही, मैं नहीं नहाई। और आज भी दिन भर ऐसी रही, लेकिन मेरे ना बुरे हाल हो गए थे बिना नहा के। ऊपर से इतनी गर्मी और फिर नहाना नहीं है, तो मैंने कहा भाई नहाना तो पड़ेगा। ऐसे बुरे हाल हो गए थे गर्मी से, तो मैं तो नहा गई। अब देखती हूँ कि बुखार आता कि नहीं आता। तो रहा नहीं जा रहा था बिल्कुल भी गर्मी से। बुखार आएगा तो दवाई पड़ी है, दवाई खा लूँगी। और ठीक है दोस्तों, अगर आप नहीं गई पानी के लिए? क्यों?
हैं? सर दर्द हो रहा आंसू गया? है। नहीं अभी पापा आ गए घर। नहीं जा रहा? जा रहा है। जा रहे हैं। इसको भी ना जुकाम हो गया है। सर दर्द हो रहा है तेरा भी? हाँ। है? हम्म। इसको भी कल से सर दर्द जुकाम हो गया है। इस पे भी सर गई मेरी, खांसी जुकाम। अभी मैं जा रही हूँ धारे पे ठंडा पानी के लिए और आंसू भी आ रहा है पीछे से। पहले इसने मना किया कि मैं नहीं जाऊँगा और अब पीछे से आ गया है, नहीं तो मैंने नहीं आना था पानी के लिए अगर ये आ जाता। ठंडा पानी के लिए जो ये थोड़ी देर पहले लेके गया था ना, वो इसके पापा ने बकरियों को पिला दिया तो पानी ख़त्म हो गया था। ठंडा पानी, नल का पानी गर्म आ रहा है आजकल, तो आजकल हम पीने के लिए ना धारे से ले जाते हैं। क्या बोल रहा आंसू? है? क्या बोल रहा है? पहले क्यों नहीं आया? पहले आ जाता तो मैंने नहीं आना था। शाम का मौसम बड़ा अच्छा लग रहा है, दिख रहा है। मस्त सी हवा भी चल रही है। डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में। बादलों की ओर के ओढ़नी वादियां गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में। हो पिजोरे मेरे पहाड़ को, पिजोरे मेरे पहाड़ को, ठंडो पानी ठंडो पानी ठंडो पानी ठंडो पानी। और ये बगल में बड़ा पेड़ है और ये ऊपर आम के पेड़ है, इसमें भी बहुत सारे आम लगे हुए हैं। और मौसम हो रखा है एकदम सुहाना, मस्त सी हवा चल रही है। तो ठीक है दोस्तों, अपनी वीडियो को करती हूँ यहीं पे एंड। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना, कमेंट करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तो मिलूँगी जल्दी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, बाय बाय।